व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एंड्रॉयड की एक न्यू टाइप की गेम जिसका नाम है माउंटेन क्लाइंब 4x4 कार ड्राइव। इस गेम में आपको करना ये होता है गाइस कि ऐसे आपको जीप मिलती है एक और कुछ कंट्रोल्स, और इसमें आपको जो है अपने कार को लेकर ऐसे हिली एरिया से आपको जाना पड़ता है एक हिल स्टेशन में। जैसा कि आप देख सकते हो, रास्ता बहुत ही ऊबड़ खाबड़ सा है और बहुत ही ऊंचा रास्ता है गाइस, तो थोड़ा बैलेंस बनाकर चलना पड़ता है, वरना अगर गिरते हो तो सीधा नीचे गिरोगे गाइस, और बचने के कोई चांसेस है नहीं वैसे। तो थोड़ा जैसा कि आप देख सकते हो, अभी मैं गिरने वाला हूँ और मेरा ये कचूमर बन चुका है मेरी कार का। तो फिर से एक बार ट्राई करते हैं। ये जस्ट मैं आपको दिखाने के लिए जानबूझकर गिरा, तो चलिए और एक बार ट्राई करते हैं। और गाइज़, अगर अब तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए गाइज़। और ये देखिए, बातें करते करते जो होता है, हमेशा खेल में हम हारते ही चले जाते हैं, तो इस बार थोड़ा ध्यान लगा करके चलेंगे। और अगर आपको हमारी इस वीडियो में मतलब अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा गाइज़, और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे ऐसे ही लेटेस्ट गेम रिलेटेड अपडेट्स के लिए आपको जानकारियाँ मिलती रहे। जैसे ही कोई मैं वीडियो देता हूँ तो आपको साथ ही साथ पता लग सके। और बाकी कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसे लगते हैं मेरे वीडियोस। ये गेम भी आप डाउनलोड कर सकते हैं गाइस, मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप डाउनलोड करके ज़रूर से खेल सकते हो। देखिए, जैसे हम आ गए हैं वेलकम टू हिल स्टेशन। इसमें टोटल 100 लेवल होते हैं गाइस, और ऐसे आपको स्टार रेटिंग मिलती है। स्टार रेटिंग में ऐसा कोई इंपॉर्टेंट होती नहीं, तो आप इसे स्किप कर सकते हो। और यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन में कुछ कार्स भी मिल जाती हैं, जैसे कि अभी मुझे मिला है पहला जीप, और इसके बाद ये एक माउंटेन ट्रक है 4x4, जो कि बहुत ही अच्छी होती है ऐसे हिली एरियाज़ के लिए। उसके बाद मिलती है आपको ऐसे टाइप की एक रेंज रोवर टाइप कार, ठीक है। और उसके बाद है ऐसी एक वैगनार। मैं और एक बात बता दूँ गाइस, मेरे को थोड़े कार में जानकारियाँ कम है, तो अगर गलत बता रहा हूँ तो आप मुझे सही भी करके बता सकते हो। कमेंट करके बताइएगा कौन सी कार है ये, अगर क्या मैं सही बोला हूँ या नहीं। और ये वाला आखिरी वाला कार है मिलिट्री ट्रक। तो इसके लिए पैसे आपको कलेक्ट करने पड़ते हैं, जैसे कि आप गेम में देख ही सकते हो। उसके बाद आप सीधा चले जाओगे मैप्स में। जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने 20th तक लेवल पार कर लिया है, और ज़्यादातर ही मुझे जो है 3 स्टार रेटिंग ही मिली है पहले वाले में। और यहाँ पे थोड़ा टाइम ज़्यादा लग गया, इसीलिए जो है स्टार 2 मिली है। चलिए 21 लेवल स्टार्ट करते हैं। और जैसे कि आप देख सकते हो, हर लेवल अलग अलग सा होता है और डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ती चली जाती है। हम इसमें 5 लेवल कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे गाइस। तो चलिए इस लेवल को भी देखते हैं हम पहुंच पाते हैं या नहीं। गेम उतना कोई डिफ़िकल्ट है नहीं वैसे, तो आप मज़े से इसे आराम से ही खेल कर पार कर सकते हो। और ये जो आप आग देख रहे हो ना, ये आग जैसे ही जल जाती है, मतलब जैसे ये एक पॉइंट है, चेक पॉइंट जैसे आप पार कर लेते हो तो आप कहीं पे गिरते भी हो तो आप पहले से स्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप वहीं से ही गेम को स्टार्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो, हम पहुंच गए हैं। बड़ा ही सुंदर सा स्टेशन है गाइस, और इसमें हमारे 3 स्टार रेटिंग मिल चुकी है, क्योंकि हम सही वक्त के साथ पहुंचे थे। चलिए दूसरे लेवल पर चलते हैं। यह है दूसरा लेवल, देखते हैं इस लेवल पर हम कितनी जल्दी पहुंच पाते हैं। ब्रेक लगाना ज़रूरी है गाइस, क्योंकि ऐसे स्लोप में उतरते वक्त स्पीड इतनी बढ़ जाती है कि आपका कार जो है स्लिप कर सकती है। जैसे आपको पता है, ये जीप है एक, और ये इस तरह की मडी एरियाज़ के लिए तो नहीं बनी है, रास्ते के लिए, तो गाड़ी फ्लिप होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और अभी देख ही सकते हो, रास्ता कितना ज़्यादा ख़तरनाक होता जा रहा है धीरे धीरे। और हम भी जो है पूरे इसके लिए तैयार हैं गाइस। हमें भी ऐसे रास्ते पे चलना और चलाना दोनों ही आता है गाइस। और ये हम पहुंच गए इसी के साथ, और यहाँ पे भी हमें मिल चुका है 3 स्टार रेटिंग।
अब चलिए दूसरे गेम में चलते हैं, दूसरे लेवल पर। और ये है हमारा तीसरा वाला लेवल। इसमें भी हम कोशिश करेंगे सही सलामत पहुंचने की। कभी कभी रास्ते इतने ऊंचे हो जाते हैं गाइस कि थोड़ा चढ़ने में हमारी गाड़ी को प्रेशर लगाना पड़ता है। कोई बात नहीं, हम फिर भी जाएंगे। और अब कमेंट करके ये भी बताइएगा गाइस कि आप ऐसे टाइप के एरिया से कभी गुजरे हैं अपने फैमिली के साथ, या फिर अगर गुजरना चाहेंगे फ्यूचर में, आपको कैसा एक्सपीरियंस होगा। वैसे रियल लाइफ में तो हम कभी भी इतने ऊंचे रास्ते से नहीं जाएंगे, और अगर जाएंगे भी तो ऐसे दोनों तरफ खाई तो नहीं होगी गाइस, ये तो कॉमन सी बात है। ये जो है गेम वर्ल्ड है, इसीलिए यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। मगर अगर कभी आपको ऐसे चलाने का मौका मिलता है तो क्या आप जाते या नहीं, आप ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। आप सोच कर ही देख सकते हो कैसे टाइप का लगता है आपको। तो चलिए दूसरे लेवल पर चलते हैं। ये होगा हमारा चौथा लेवल। 5 लेवल टोटल हम इस एपिसोड में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। और कभी कभी रास्ते इतने पतले हो जाते हैं गाइस, थोड़ा आपको ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। यहाँ पे आप अपना गेम कंट्रोल्स को भी चेंज कर सकते हो कस्टमाइज़ करके सेटिंग्स में जाकर। जैसे कि अगर आपको टिल्ट करके अपने फ़ोन को कार को भगाना है तो आप वैसे सेटिंग्स भी कर सकते हो। स्टीयरिंग को लेफ़्ट में से राइट में करना है तो वैसे भी कर सकते हो। ये पूरा ही आपके ऊपर है। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कोने में लेफ़्ट साइड कॉर्नर में एक कैमरा बटन दिया गया है, तो आप उसे भी प्रेस करके जो है अपना कैमरा एंगल चेंज कर सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ गाइस, यहाँ पे चढ़ जाने के बाद ये देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी कार किस तरीके से अंदर आ गई। चलिए ये दूसरा वाला लेवल है और ये लास्ट लेवल है इस गेम वीडियो में हम जो कवर करने की कोशिश करेंगे। और ये हम चल दिए अपने मंजिल की ओर। देखते हैं इस आखिरी वीडियो में हम पहुंच पाते हैं या नहीं, मतलब आखिरी के लेवल में इस वीडियो की। और ये गाड़ी में थोड़ा ज़्यादा ही प्रेशर लगता है, जान लगता है। छोटू गाड़ी है गाइस, आप समझ ही सकते हो, कितना ही ज़्यादा उम्मीद कर सकते हैं आप ही बोलिए। लेकिन कोई बात नहीं, फिर भी जो है हम चलेंगे इसी गाड़ी में। वैसे गाड़ी छोटी हो तो गाड़ी छोटी बड़ी मैटर नहीं करती गाइस। हर फैमिली मेम्बर बस उस कार में फ़िट हो जाना चाहिए, यही है हम देसी स्टाइल देसी गाड़ियों की सबसे ख़ास बात, देसी बंदों की ख़ास बात कह सकते हो आप। यहाँ पे कार देखने में कितनी मस्त लगती है ना गाइस, देखिए कैसे चल रही है। और ये चलते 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 हमारी कार जो है आ गई हिल स्टेशन के अंदर। और इसी के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं गाइस। कमेंट में बताइएगा कि आपको ये गेम कैसे लगी और मेरी गेम प्ले भी कैसे लगी। और इसी तरह की और भी मस्त मस्त वीडियोस लाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको गेम अच्छी लगी हो ये गेम प्ले तो लाइक भी कर दीजिएगा गाइस, शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।